सार्थक फ्रॉम modixcomputers.com एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं यार काफी महंगा पीसी जो कि होने वाला है यार 2 लाख रुपए का। एंड इस पीसी के ऊपर चाहे आप गेमिंग करना चाहते हो, स्ट्रीमिंग करना चाहते हो, एडिटिंग करना चाहते हो, अब भाई 2 लाख रुपए खर्च हुए तो यार समझ सकते हो कि मतलब यार सब कुछ ही कर पाओगे। सो इस वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। बात करेंगे सभी कंपोनेंट्स के बारे में जो कि इस पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने यूज करे हैं। सो इस वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। सो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। इससे पहले कि गाइस हम लोग आगे बढ़े, बात कर लेते हैं कि इस पीसी को किसने ऑर्डर करा है एंड कहां से ऑर्डर करा है। सो गाइस इस पीसी को ऑर्डर करा है मिस्टर एलन ने, जो कि रहने वाले हैं कर्नाटका के। एंड कर्नाटका जो है वो काफी दूर है यार, मतलब जहां से हम लोग शिपिंग करते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वैसे काफी सारे लोग हमसे पूछते रहते हैं कि भाई मैं यहां पर रहता हूं, मैं यहां पर रहता हूं, क्या मेरे घर पर शिपिंग होगी या फिर नहीं होगी। देखो गाइस, आप चाहे कहीं पर भी रहते हैं, पूरे ऑल ओवर इंडिया हम लोग जो है डिलीवर करते हैं। नो मैटर व्हाट कि आप लोग कहां पर रहते हो, आपके घर पर अगर अमेज़न पहुंच जाता है तो भैया हमारी भी शिपिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब गाइस बात कर लेते हैं सभी कंपोनेंट्स के बारे में जो कि इस पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने यूज करे। अब देखो भाई, एलन भाई की तरह अगर आप भी जो है हमसे एक पीसी ऑर्डर करना चाहते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यार, आप हमको डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा जो कांटेक्ट नंबर है वो आपको ऊपर टॉप राइट कॉर्नर पर देखने को मिल जाएगा, जो कि है 7303986007। इस नंबर के ऊपर आप लोग कॉल कर सकते हो। सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक आप लोग आराम से कॉल कर सकते हो, फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। एंड अपनी जो भी पीसी बिल्ड की रिक्वायरमेंट है वो बता करके हम लोगों से जो है ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट के ऊपर भी जा सकते हो जो कि है modixcomputers.com। यहां पर ना आपको कस्टम पीसी बनाने का ऑप्शन मिल जाता है। यहां पर आप AMD या फिर इंटेल अपने हिसाब से प्लेटफॉर्म को सिलेक्ट कर सकते हो। एंड यहां पर ना आपको पूरी फ्रीडम मिल जाती है, आप अपने हिसाब से यहां पर सभी कंपोनेंट्स को सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम, ग्राफिक्स कार्ड, स्टोरेज, पावर सप्लाई, कैबिनेट, साथ ही साथ कस्टम स्लीव्ड केबल्स, विंडोज आपको कौन सी चाहिए, हर एक चीज को आप यहां पर जो है कस्टम तरीके से डिजाइन करके अपने लिए पीसी यहां से डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हो। देन ऑर्डर प्लेस करने के बाद कुछ ही दिनों के अंदर आपके घर पर पहुंच जाएगा आपका पीसी। सो ऑप्शन यार काफी सारे, आप लोग हमको जो है कॉल भी कर सकते हो या फिर वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हो। ठीक है गाइस, सो वेबसाइट की जो लिंक है एंड साथ ही साथ जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है वो आप लोगों को मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जाकर के आप लोग चेकआउट कर सकते हो एंड हमको जो है रीच आउट कर सकते हो अपने पीसी के लिए। अब चलिए गाइस शुरुआत करते हैं एंड बात करते हैं सभी कंपोनेंट्स के बारे में जो कि हम लोगों ने यूज करे हमारे एलन भाई के पीसी के अंदर। सो सबसे पहले हम लोग यहां पर शुरुआत करते हैं हमारे सबसे ज्यादा मेन एंड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में, एंड जो कि हमारा यहां पर प्रोसेसर। सो प्रोसेसर के लिए हम लोगों ने यहां पर यूज करा है AMD की तरफ से Ryzen 7 3700X प्रोसेसर। ऑल्दो इनकी 3000 सीरीज के अंदर आता है Ryzen की, बट स्टिल आज की रेट में भी एक काफी बढ़िया प्रोसेसर है। 8 कोर एंड 16 थ्रेड्स के साथ में आ जाता है। स्पेशली अगर आप जो है मल्टीटास्किंग करना चाहते हो, एडिटिंग करना चाहते हो, सो उसके हिसाब से ये जो प्रोसेसर है काफी बढ़िया चॉइस आज की डेट में भी हो जाती है। ठीक है, गेमिंग, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग कुछ भी करना हो, हर एक चीज को जो है बढ़िया तरीके से आज की डेट में ये प्रोसेसर जो है हैंडल कर सकता है। अब देखो भाई, इसके साथ में स्टॉक कूलर तो आता ही आता है, बट वो थोड़ा सा जो है मतलब कम रह जाता है। और थोड़ा सा अगर अपने पीसी को एस्थेटिक्स वाइज जो है ऊपर ले जाना चाहते हो, जो कूलर के जो आपके मतलब इसके साथ में जो स्टॉक कूलर आता है ना, वो टेंपरेचर अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाता। तो अगर आप चाहते हो कि आपको अच्छे टेंपरेचर्स मेंटेन हो आपके सीपीयू के, सो आपको जाना चाहिए 240 mm के लिक्विड कूलर के साथ में विद द Ryzen 7 3700X। मतलब 240 भी ले सकते हो, 360 भी ले सकते हो, बाकी 240 भी जो है बढ़िया काम जो है इसके साथ में कर देता है। सो यहां पर जो हम लोगों ने लिक्विड कूलर यूज करा है वो करा है सिल्वरस्टोन की तरफ से, जो कि है उनका PF240 लिक्विड कूलर। काफी एक अच्छा लिक्विड कूलर है यार, सिल्वरस्टोन की तरफ से 240 mm का लिक्विड कूलर है एंड काफी बढ़िया है इस प्रोसेसर के हिसाब से। अब बात करेंगे यहां पर हमारे मदरबोर्ड के बारे में। सो मदरबोर्ड के लिए हम लोगों ने इसके अंदर यूज करा है MSI का बहुत ही प्यारा मदरबोर्ड, जो कि है उनका मैग X570 टॉमहॉक वाईफाई। अब इनकी जो टॉमहॉक सीरीज है यार, उसके बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं, मतलब इनका B450 टॉमहॉक यार कितना पॉपुलर है, B550 टॉमहॉक, ऐसे ही जो इनका X570 बहुत ही ज्यादा जो है कमाल का मदरबोर्ड है एंड बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग VRM सेक्शन के साथ में आता है। एंड मतलब ये जो मदरबोर्ड है ये इंश्योर करेगा कि हमारे भाई को जो है कोई भी दिक्कत ना आए कभी भी। ठीक है, बढ़िया मदरबोर्ड है यार इस पूरे पीसी बिल्ड के हिसाब से। एंड मतलब अगर जो 2 लाख रुपए का बजट है, सो मदरबोर्ड भी जो है मतलब अच्छा सा लेना चाहिए ना, फिर स्पेंड अच्छे से करना चाहिए मदरबोर्ड के ऊपर। सो उस हिसाब से जो है काफी बढ़िया है। अब बात करेगा यहाँ पर हमारी रैम के बारे में। सो रैम के लिए हम लोगों ने जो है यहाँ पर 8GB रैम का यूज करा है। भाई 2 लाख रुपए खर्च हो रहे हैं तो अब ऐसा तो है नहीं कि भैया नॉन 8GB रैम ले लेंगे। सो थोड़ी सी जो एस्थेटिक्स वाइज भी हमारा पीसी ऊपर जाना चाहिए जब इतना खर्चा होता है तो। सो इसलिए हम लोगों ने जो है यहाँ पर यूज करा है G-Skill की तरफ से उनकी Trident Z RGB 8 GB की 2 स्टिक्स, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है, RGB रैम स्टिक्स हैं। एंड ये जो G-Skill की Trident Z है ना, सच बता रहा हूं बहुत ही प्यारी रैम स्टिक्स है। मतलब XPG वगैरह की भी हम लोग लगाते रहते हैं, लेकिन आज तक जितनी भी रैम्स मैंने यूज करी है ना RGB के अंदर, उसमें मेरी भाई पर्सनल फेवरेट रैम स्टिक्स है भाई G-Skill की Trident Z RGB। अब बात करेंगे यहाँ पर हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। सो ग्राफिक्स कार्ड के लिए हम लोगों ने भाई अब 2 लाख रुपए खर्च हो रहा है तो बढ़िया सा ग्राफिक्स कार्ड भी लगाना पड़ेगा ना। सो हम लोगों ने जो इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करा है MSI की तरफ से उनका
वेंटस 3X RTX 3080, ठीक है, मतलब मैंने शायद वेंटस 3X पहले बोल दिया, अब कायदे में बोलना चाहिए RTX 3080 वेंटस 3X। अभी जो है ट्रिपल फैन ग्राफिक्स कार्ड है एंड RTX 3080 है भाई। 4K लेवल की अगर गेमिंग करना चाहे ना हमारे एलन भाई इस पीसी के ऊपर तो बहुत ही आराम से कर सकते हैं। मतलब कि 3080 भाई बहुत ही प्यारा ग्राफिक्स कार्ड है, चाहे आपको 4K के ऊपर गेमिंग करनी हो, एडिटिंग वगैरह कुछ भी करना हो ना, हर एक वर्कलोड के हिसाब से भाई बहुत ही बढ़िया ग्राफिक्स कार्ड है। एंड अभी तो थोड़े से महंगे चल रहे हैं ग्राफिक्स कार्ड, एंड अभी फिलहाल जैसे कि अभी थोड़े से प्राइस दोबारा से बढ़ गए थे ग्राफिक्स कार्ड के, सो अभी फिलहाल जो RTX 3080 की प्राइस चल रही है एज ऑफ नाउ, जब हम इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो अभी डेट जो है मेरे हिसाब से शायद आज जो है 14 अक्टूबर है, तो आज की डेट के हिसाब से RTX 3080 की जो प्राइस चल रही है वो चल रही है लगभग 1,20,000 रुपए। तो 1,20,000 रुपए के आसपास में जो है हमने भाई को ये ग्राफिक्स कार्ड दिया, शायद 1,19,000 रुपए का दिया था, शायद इसी के आसपास जो है लगभग प्राइस थी इसकी। बाकी अभी फिलहाल तो जो है भाई RTX 3080 की यही प्राइस चल रही है, ठीक है। एंड मतलब कि यार समझ सकते हो RTX 3080 लगा है, Ryzen 7 3700X लगा है, सो ये जो कॉम्बो है भाई बहुत ही प्यारा हो जाता है हर एक वर्कलोड के हिसाब से। अब देखो भाई इस पूरे पीसी को पावर अप करने के लिए 850 वॉट की जो पावर सप्लाई है वो मोर देन एनफ रहेगी। RTX 3080 एंड Ryzen 7 3700X यहां पर जो है यूज हुआ है, सो उसके हिसाब से 850 वॉट की जो पावर सप्लाई है वो मोर देन एनफ रहेगी। तो इसलिए हम लोगों ने जो है यहां पर यूज करी है डीप कूल की DQ850M V2L पावर सप्लाई। काफी बढ़िया पावर सप्लाई है डीप कूल की तरफ से, 10 साल की वारंटी के साथ में आ जाती है एंड 80+ गोल्ड सर्टिफिकेशन के साथ में आ जाती है एंड फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, ठीक है। सो मतलब जितनी भी केबल्स की रिक्वायरमेंट होती है आप सिर्फ उतनी लगा सकते हो, ताकि जो केबल्स, जो फालतू केबल्स होती है ना जिनकी आपको नीड नहीं है वो हट जाती है, तो आपकी जो केबल्स है वो अच्छी तरीके से जो आपके पीसी के अंदर मैनेज हो जाती है। तो ये फायदा होता है एक फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई का, ठीक है। सो इसका जो हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करा है। बाकी गाइस बात करें यहां पर हमारी कैबिनेट के बारे में, अच्छा उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि स्टोरेज नहीं है इस पीसी के अंदर, ठीक है, 2 लाख रुपए के अंदर। अब स्टोरेज क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे भाई ने ली नहीं, ठीक है। अब उनका ये कहना था कि उनके पास SSD हार्ड ड्राइव वगैरह पहले से रखी हुई है, तो वो अपनी SSD एंड हार्ड ड्राइव जो इस पीसी के अंदर अपने आप लगा लेंगे। तो मैंने कहा भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप जो है अपनी SSD एंड हार्ड ड्राइव अपने आप लगा लेना अपने पीसी के अंदर। बाकी उन्होंने जो है बिना स्टोरेज के जो है इस पीसी को ऑर्डर करा था। बाकी अगर आप एक 512 GB की SSD लेते हो एंड एक 1 TB की हार्ड डिस्क वगैरह लेते हो तो उसका अलग से जो कॉस्ट आप ऐड कर सकते हो इसके अंदर, वो फिर 2.1 लाख रुपीस के आसपास में आप मान लेना कि 7 से लेकर के 8,000 रुपए एक 512 GB SSD एंड 1 TB हार्ड ड्राइव का लगभग जो है बन जाएगा। हाँ 7-8 हजार रुपए के आसपास में मेरे हिसाब से लगभग इतना ही बैठता है, ठीक है। अब बात करें यहां पर हमारी कैबिनेट के बारे में, सो कैबिनेट के लिए हम लोगों ने जो है यहां पर यूज करी है MSI की MagForge 100R कैबिनेट। अब बहुत ही प्यारी कैबिनेट है यार, मतलब MSI की तरफ से। अब एक तो पता है इस पीसी के अंदर ना MSI काफी सारा हो गया, ठीक है। एक तो जो हमारा यहाँ पर मदरबोर्ड था वो MSI है, ठीक है, एंड जो यहाँ पर हमारा ग्राफिक्स कार्ड है वो MSI का है, एंड साथ ही साथ जो यहाँ पर हमारी कैबिनेट है ये भी जो है MSI की है। तो काफी बढ़िया है यार, मतलब ठीक है। थोड़ा सा MSI थीम भी आप इस MSI थीम पीसी भी आप इसको जो है यहाँ पर कह सकते हो। सो काफी प्यारी लगती है यार कैबिनेट। इसके अंदर जो है ना आपको 3 प्री इंस्टॉल्ड फैंस मिल जाते हैं, 2 तो आपको सामने मिल जाता है एंड एक पीछे मिल जाता है, ठीक है। अभी जो पीछे वाला फैन है ना ये नॉन RGB मिलता है, ठीक है। इसको अभी हमने जो है यहाँ पर RGB के अंदर चेंज कर दिया, क्योंकि जो कस्टमर थे वो ये कह रहे थे कि भाई इसमें थोड़ी सी RGB जो है पीछे की तरफ कम लग रही है। सो इसके अंदर जो है हमने अलग से एक फैन और ऐड करा है जो कि ARGB फैन है, सिल्वर स्टोन का एयर ब्लेजर 120R, ठीक है। तो ये जो हमने पीछे अलग से ऐड कर दिया। बाकी जो पीछे नॉन RGB फैन था ना, क्योंकि सामने 2 ही मिलते हैं तो उसको जो है हमने आगे लगा दिया। तो अब जो है मतलब एक प्रॉपर एयर फ्लो भी बन गया, सारे फैंस भी इसके अंदर आ गए एंड बीच में, क्योंकि ये श्राउड काइंड ऑफ, मतलब श्राउड तो नहीं कहना चाहिए इसको, ये बीच में जो है कुछ डिजाइन बार वगैरह कुछ देखने को मिलता है, तो वो अगर RGB लगाते भी तो इतना ज्यादा जो है चमकता नहीं। बाकी ठीक है यार, कोई बात नहीं। बीच में जो है नॉन RGB फैन है एंड ऊपर और नीचे जो है RGB फैन है, और पीछे एक हमारा RGB फैन हो जाता है। बाकी गाइस लुक्स वाइज आपको जो है ये पीसी कैसा लग रहा है यार, हमको कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना, एंड इसकी स्पेसिफिकेशंस आपको कैसी लगी वो भी यार कमेंट करके जरूर बताना। बाकी कुछ भी सवाल हो, कुछ भी सुझाव देना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन भाई आप ही लोगों का है। बाकी आपको भी अगर अपने लिए कोई ऐसे ही कमाल का पीसी बिल्ड करवाना हो हमारे एलन भाई की तरह, ठीक है, आपका कोई भी बजट हो सकता है, ठीक है, चाहे आप, मतलब हमारे यहाँ जो पीसी बिल्ड्स बनने शुरू हो जाते हैं ना वो 30,000 से स्टार्ट हो जाते हैं। बाकी रेंज तो भाई कितने का भी बनवा लो, महंगे से महंगा तो यार कितना भी करवा सकते हो, 3090 लगवा लो, ठीक है, 5950X लगवा लो, वो तो फिर आपको जितना महंगा करवाना है पीसी वो तो आप करवा ही सकते हो। बाकी जो स्टार्टिंग रेंज है वो लगभग 30,000 रुपए के आसपास से जो है पीसी स्टार्ट हो जाता है। एंड आप डेफिनेटली यार हमको कॉन्टैक्ट कर सकते हो हमारी वेबसाइट के थ्रू, या फिर आपको जो है आप जो है हमको कॉल कर सकते हो, जो नंबर है हमारा ऊपर देखने को मिल जाएगा आपको, आप डायरेक्टली जो है हमको कॉल करके भी अपना पीसी ऑर्डर कर सकते हो।
बाकी गाइस आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। मिलेंगे एक और नई वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी बिल्ड के साथ में। तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।